Good afternoon everyone, welcome back to our new vlog. Day and 27th of December. हम सवेरे जल्दी उठ गए थे, फिर उसके बाद एक दो काम थे तो वो काम करने के लिए गए, वो काम करके आ गए। काम करके आ गए, घर पहुँचने भी बज रहे 1। सो मैंने बोला व्लॉगिंग चालू नहीं थी, व्लॉगिंग चालू कर देते हैं। बाकी दिन में जैसे जैसा होगा जो होगा सब आपको दिखाएंगे कि आगे कंटिन्यू रहते हैं। पहले घर आए थे, अभी फिर जा रहे हैं। ये जो बेनिड्रिल रिटर्न करनी है, और बेनिड्रिल असर नहीं कर रही है, और खांसी जो आ रही है, मेरे को बोटॉक्स जो लेता था वो थोड़ी ज़्यादा अच्छा सूट कर रही है कि जल्दी कम हो जाती है खांसी। उसको रिटर्न कर देते हैं मेडिकल स्टोर में जहाँ से ली थी। खांसी तोड़ी नहीं है, एंड बोटॉक्स मिलती है तो बोटॉक्स ले आते हैं। बाकी आगे कंटिन्यू करता हूँ जैसे भी। नीचे की तो साफ़ सफाई होएगी, इधर अपनी गेमिंग सा कॉन्टेस्ट सा। चलो बाकी आगे कंटिन्यू करते हैं। हटो, जैकी देख रहा है ऊपर से, इसको नीचे आने का है। क्या हो गया? ये है। नहला दिया अभी मैंने इसको, थोड़ी देर सूख जाएगा, फिर उसके बाद इसको सुखा के फिर नीचे ले जाते हैं, क्योंकि इसको ना इधर चींटियाँ काट रही हैं, इसलिए ना इसको इधर ऊपर धूप में ज़्यादा देर छोड़ नहीं सकते, क्योंकि चींटियाँ काट रही हैं इसको। सोफे पे नहीं सोने का अपना ही एक अलग मज़ा है, तो सोफे पे सो के अभी अलग मज़ा लेते हैं। थोड़ी देर सोते हैं, उसके बाद उठ जाएंगे आधे घंटे बाद, क्योंकि काम भी जरूरी है। चलो ठीक है। खांसी ने नहीं सोने दिया, ऊपर से अभी एक और डिस्कशन के लिए जा रहा हूँ नीचे, पेंटिंग वाला कि क्या मटेरियल बनने वाला, कितना आने वाला है। ऐसे करते करते पूरे दिन ही निकल जाते। मैं इतनी ज़ोर से नींद आ रही थी, दवाई खाई थी, बट वो आना। चलो क्या बाद में देखते हैं। एक और डिस्कशन होगी, एक्चुअल मटेरियल कॉस्टिंग क्या पड़ने वाली, मटेरियल कितना लगने वाला है, उसके लिए डिस्कशन के लिए गए थे। मैंने जो अभी दवाई पी है उसकी वजह से थोड़ा बॉडी स्लो हो गई मेरी, डिजीनेस हो रहा है। अभी जाता हूँ, थोड़ी देर बैठता हूँ आराम से, अभी कहीं नहीं जाऊँगा, ये रिस्क होता है, समझे। सेहत का ख्याल रखना पहले। हाँ जी, सो फाइनली ये डे का एंड हो चुका है। हमने आज व्लॉगिंग नहीं की क्योंकि हमारी तबीयत ठीक नहीं है, खांसी इतनी ज़्यादा आ रही है कि बात नहीं कर पा रहे, एंड इसकी वजह से गले में खराश हो गई है। एंड हाँ, एक तो ये तंग करती है ना बीच में व्लॉगिंग करते करते, सच्ची कुछ नहीं बोल सकता। एंड करने आ रही है, देखो। इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, बिकॉज अपने आप को तकलीफ़ में रख के मैं ज़्यादा कर भी नहीं पाया, क्योंकि बार बार खांसी आ जाती ना। मेन काम व्लॉगिंग में बात करने का ही है, तो तकलीफ़ हो रही थी, और सोने की भी कोशिश की तो वो भी सो नहीं पा रहे थे, इसलिए इस व्लॉग को अब यहीं पर एंड करता हूँ। तो शायद ये व्लॉग आए नहीं आएगा भी तो मिनी व्लॉग ही रहेगा, छोटा सा ही व्लॉग रहेगा। प्रॉब्लम ये हुई कि आज का व्लॉग अपलोड नहीं हुआ, क्योंकि नेट काफ़ी स्पीड से काम ही नहीं कर रहा था, बहुत ही स्लो था नेट आज, इसलिए आज का व्लॉग भी अपडेट नहीं हुआ है। एक काम करो, काका ही नहीं देखो, चुप रहेगा। काका नहीं देख रहा हूँ मैं, वो फिर भी नहीं चल रहा है। सो डब्बू तो बीच बीच में बोल के पूरी भुला ही देती क्या बोलने वाला था मैं। कहता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और जो भी देख रहे हैं थैंक यू, बाय। सब अपना अपना ध्यान रखें। मौसम चेंज हो रहा है, कईयों को सूट होता है, कईयों को नहीं होता है, शायद मेरे को सूट नहीं हो रहा है, तो काफ़ी टाइम हो गया ठंडी में रहे हुए। थोड़ी सी ये अभी ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, फिर भी खांसी एंड ज़ुकाम हो गया है, और ये जो खांसी है जो कंटिन्यूस सोने भी नहीं देती है, वो खांसी थोड़ी इशू वाली है, इसलिए सब अपना ध्यान रखें। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हों, एंड इस व्लॉग को करते हैं। हेलो, बाय बाय।